अस्सलामुअलैकुम। तो जी माशाल्लाह हमारे बकाया कबूतर तो बिल्कुल ठीक हैं और माशाल्लाह काला कबूतर भी जो है अपने अंडों पे बैठा हुआ है। और जी ये हम माशाल्लाह नई कबूतरी लाए हैं मिनी ज़ू पे। माशाल्लाह कलर वाइज़ आपके सामने है कबूतरी और क्वालिटी वाइज़ ही मुझे कबूतरी बहुत पसंद आई है। खैर अभी हमारे से डर रही है और अभी फ़िलहाल हमने इसके पर भी काट दिए ताकि ये कहीं उड़ ना जाए। खैर आगे वीडियो में आपको इसका शौक करवाते हैं। Okay, let's go.